अगर हफ्ते से ऊपर चल रहे हैं उसमें एलर्जी कंपोनेंट्स है, 2 हफ्ते से ऊपर चल रहे हैं तो पक्का एलर्जी कंपोनेंट्स बहुत ज़्यादा है। तो इसमें ऐसे हैं कि एलर्जी का कारण क्या है। एलर्जी का कारण ये है कि एक अपना इम्यून सिस्टम होता है। इम्यून सिस्टम मान लो, एक सही तरीके से आपको समझाना है तो एग्जाम्पल जरूरी है, सीधा समझाएंगे तो लोगों को समझ नहीं आते। मान लो हमारे हिंदुस्तान में टेररिस्ट घुस गया, सही इम्यून सिस्टम है तो सालों को गोली मार के ख़त्म कर देता है, उड़ा देता है। तो हमारा जो इम्यून सिस्टम है अगर एलर्जी के, तो टेररिस्ट घुस गया, वो पत्थर फेंक रहे तो पत्थर की जवाब देता है पानी से। तो इम्यून सिस्टम अगर सही है, टेररिस्ट है, आतंकवादियाँ हैं, आतंकवादियों को मदद करता है, लोग उनको पकड़ के ख़त्म कर देता है। गलत इम्यून सिस्टम क्या करता है, वो एलर्जिक इम्यून सिस्टम है, वो एलर्जन आता है, गंदे टेररिस्ट आता है तो उनको पकड़ के वो पानी बना देते हैं, उसको बोलते हैं बलगम बनाना। तो उनको बाहर से बोल के निकालने का कोशिश कर देते हैं, मतलब छींके करना या कफिंग, उसको निकालने का कोशिश करते हैं बाय फिजिकल मीन्स। उनको ख़त्म नहीं करते कीटाणु को, दे नॉट किलिंग द ऑर्गेनिज्म। वो टेररिस्ट को मार नहीं रहे, टेररिस्ट को धक्का दे के निकालने की कोशिश करते हैं। तीसरा क्या करता है, वो जगह ब्लॉक कर देता है, उसको बोलते हैं ब्रोंको कंस्ट्रिक्शन होता है, छाती जाम हो जाता है या नाक पूरा जाम हो जाता है। वो जगह पे टेररिस्ट को ख़त्म करने की जगह पे टेररिस्ट को बांध कर रखता है, कंजेशन बोलता है उसको। उसके कारण बाकी हेडेक वगैरह हो जाता है और बाकी साइड इफेक्ट्स अलग। किसी को पेट में हो गया तो उल्टियाँ हो जाता है ज़्यादा, और पेट में गुड़गुड़ रह जाता है और पतली पोटियाँ हो जाता है, ये भी एलर्जी है। किसी को चमड़ी में हो गया, चमड़ी में वो सूजन करके उधर बंद करके रखने की कोशिश करता है एलर्जन को। वो ऐसे सिस्टम है इम्यूनिटी का जिसमें टेररिस्ट को कंट्रोल में रखने के लिए उनको बांध के रख रहे, उनको ख़त्म नहीं कर रहे। तो एलर्जी इज ए काइंड ऑफ इम्यून सिस्टम जो वीक है। आपको अभी समझ में आया होगा कि अगर कोई बीमारी लंबा चल रही है उसका मतलब है शरीर उसको ख़त्म करने की जगह पे शरीर उसको बांध के रखने की कोशिश कर रहे हैं। यही चीज़ हमारे हिंदुस्तान के साथ भी होगा। अगर 1948 में सालों को उड़ा देते हैं तो ये नौबत नहीं आते इतना। तो उनको प्यार से इधर रखा है, इनको भाव दे दिया उनको, और आर्टिकल 373(5)(35)(a) करके दे दिया और वो एलर्जी बन गया। वो अभी पता नहीं उनको कैसे निकालेंगे। उसके निकालने के एक ही तरीके की इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करो, निकाल दो, गोली मार दो उनको। पत्थर का जवाब ईंट से बोलते हैं हमारे को। वही से मैं बता रहा हूँ, आई एम नॉट बीइंग पॉलिटिकल नहीं हो रहा हूँ, इसमें राष्ट्रीय कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो समझाने के लिए बढ़िया एग्जाम्पल होता है कि इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बना दो तो एलर्जी अपने आप गायब हो जाएगा। इसके अलावा एलर्जेंस को कंट्रोल में रखना होगा। एलर्जेंस मोस्ट कॉमन तरीके के हम बता देंगे तो फूड एलर्जेंस मैं बता दूंगा 8 तरीके का होता है। काउ मिल्क प्रोडक्ट दुनिया का टॉप मोस्ट है। काउ मतलब कोई भी एनिमल मिल्क का प्रोटीन जो है एक्सट्रीमली एलर्जिक है, उस पर टॉप मोस्ट एलर्जिक होता है। A1 टाइप का मिल्क, उससे कम एलर्जिक है A2 टाइप का मिल्क। A1 टाइप का मिल्क होता है अंग्रेजी ब्रीड का, यूरोपियन ब्रीड, USA ब्रीड का जो गाय होता है। A2 टाइप का मिल्क कुछ कुछ देसी होता है इंडिया में जो मिलता है, और कुछ कुछ ऑस्ट्रेलिया में और न्यूजीलैंड में कुछ जगह पे कुछ कंपनीज ने उधर का कुछ लोकल ब्रीड्स को उधर मल्टीप्लाई किया हुआ है, फार्मिंग किया हुआ है उनका, और उनका मिल्क जो है A2 मिल्क है। ये लेस एलर्जिक है। लेस एलर्जिक बोल रहा हूँ, कम्प्लीटली फ्री ऑफ एलर्जिक नहीं बोल रहा हूँ। इनको भी एलर्जी का रिस्क होता है, बट कंपेयर टू A1 मिल्क इनका एलर्जी का रिस्क कट है, एंड दे आर मोर कंपैटिबल विद द ह्यूमन सिस्टम। एंड सेकेंड टॉप मोस्ट एलर्जेंस अंडा है, एग। तीसरा होता है ट्री में मिलने वाला नट्स। फोर्थ होता है पीनट्स। फिफ्थ होता है सी फूड, सी में मिलने वाला जो फिश होता है। फिर सिक्स्थ होता है शेल फिश होता है। फिर एक सोय मिल्क होता है। सोय भी कंपैरेटिवली ए बिट एलर्जिक है, बट कंपेयर टू जानवर का दूध ये लिस्ट में काफ़ी नीचे आ जाता है।
फिर जो प्रिजर्वेटिव्स वगैरह है जो आजकल फूड में डालता है, ये भी वेरी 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 एक्सट्रीमली एलर्जिक चीज़ होता है। तो इसके अलावा कुछ टाइप ऑफ कॉर्न होता है, कॉर्न मक्खी, वो भी एक एलर्जिक चीज़ होती है। तो ये टॉप मोस्ट एलर्जेंस होता है। इसके अलावा प्रिजर्वेटिव्स जो केमिकल्स होता है जो फूड में डालते हैं, जो एडिटिव्स, फ्लेवरिंग एजेंट्स, लैटेक्स का एलर्जी, चमड़ी में एलर्जी कॉज करने के लिए कुछ कुछ लोगों को रबड़ का एलर्जी होता है, ये भी एलर्जी है। एक्सटर्नल एलर्जन जो खाने के अलावा जो होता है वो पोलेंस होता है। पोलेंस जो ट्रीज होता है ना, ट्रीज के अंदर जो पोलेंस होता है वो एलर्जी के। डस्ट माइट्स, कॉकरोच का जो वेस्ट होता है, कॉकरोच का पोटी, ये एलर्जिक होते हैं। डॉग का बाल का वो डेंडर, उनका माइट, तो ये सब एक्सटर्नल एलर्जेंस है। जो मिट्टी धूल वगैरह आंखों में डालते हैं, कुछ जो लोगों को एलर्जी हो जाती है, इसका कारण है कि दे हैव सम सेंसिटिविटी टू एक्सटर्नल एलर्जेंस लाइक पोलेंस। तो एलर्जी ठीक करने के लिए देयर इज नो मेडिसिन, पहले बता रहा हूँ, बुरा ना मानो। एलर्जी ठीक करने के लिए वी हैव समथिंग इम्यून बूस्टर्स, कुछ हर्बल आता है लाइक इम्यूनोसिन और समथिंग। टेम्पररी जुगाड़ के लिए हम अलेग्रा दे सकते हैं या मोंटिलूकास्ट वगैरह दे सकते हैं, ये सब जुगाड़ है। पर इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए इम्यूनोसिन दे सकते हैं। एलर्जी वाला चीज़ों को हमेशा के लिए बंद कर दो। सम लाइक माइट लिक्विड लाइफ लॉन्ग एलर्जी। एक और एलर्जन मैं भूल गया था, वीट एलर्जी। कॉर्न के साथ एक वीट भी है, वीट एलर्जी भी है, कॉर्न एंड वीट एलर्जी भी कॉमन है। तो 8 हो गया ना चीज़ें। तो एलर्जी टेम्पररी कंट्रोल में करने के लिए कभी कभी स्टीरॉयड का इंजेक्शन या स्टीरॉयड का नेबुलाइजेशन या स्टीरॉयड का इनहेलर जरूरत होता है। ये सब टेम्पररी चीज़ें हैं सो दैट बंदा जिंदा रहे। पूरा ठीक करने के लिए एक उम्र के हिसाब से इम्यूनिटी बढ़ेगा। किस्मत अच्छा है, ठीक हो गया। सेकंड, ब्रेन में किसी को अचानक कुछ बढ़िया स्टिमुलेशन मिल गया कि सॉफ्टवेयर अचानक अपग्रेड हो गया, कि इम्यून सिस्टम अपग्रेड हो गया। इसलिए कुछ कुछ लोग हैदराबाद में जाता है, मछली खाता है और मछली खाने के बाद इनका आस्थमा ठीक हो गया। तो कारण है कि वो गया उधर का जो माहौल आ गया, ब्रेन का सॉफ्टवेयर ही अचानक अपग्रेड हो गया, सिस्टम अपग्रेड हो गया, इतना बढ़िया उनको माहौल मिल गया कि वो बॉडी सुपर बॉडी हो गया। वो भी हो सकता है। कुछ लोगों को इम्यून बूस्टर्स कुछ योगा के साथ कंबाइन करना होता है, क्योंकि वो योगा 3 in 1 है। माइंड भी ठीक कर देता है, इम्यून सिस्टम को ठीक करता है, बॉडी को रीजनरेट करता है बाई स्टिमुलेटिंग द स्टेम सेल्स एंड ग्रोथ। जैसे स्टेम सेल्स ज़्यादा हो जाते हैं, फौजियाँ ज़्यादा हो जाते हैं, टेररिस्ट इतना तादाद में फौजियों को देके भाग जाते हैं। तो इसके अलावा देयर इज़ नो वे आउट। इम्यून सिस्टम स्टिमुलेट करना, एलर्जेंस को हमेशा के लिए बंद करना और टेम्पररली सिस्टम को कंट्रोल करने के लिए एलोपैथी का मदद लेना। कुछ लोग होम्योपैथी लेके ठीक कर देते हैं। इट टेक्स टाइम बट इट इज़ ऑल्सो इफेक्टिव। बहुत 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 कम मात्रा में वाटर मेमोरी का प्रिंसिपल यूज़ करके दे गिव द पावर ऑफ द मेडिसिन टू दैट सोल्युबल कंपाउंड या शुगर कैंडीज जो होते हैं उनके पास, उसमें दे के उनको पावर दे देते हैं। इट टेक्स टाइम बट इट इज़ ऑल्सो इफेक्टिव। बेसिक फंडा कि जितना परहेज रखोगे, जितना इम्यून बूस्टिंग करने के लिए आयुर्वेद या होम्यो, एलोपैथी में जो इम्यूनिटी बूस्टर्स जो अवेलेबल है, एक होता है हमारे पास कोलोफेरिन। एक कोलोफेरिन होता है, ये इम्यून बूस्टर है, पर इसका प्रॉब्लम है कि इसमें मिल्क का थोड़ा सा प्रोटीन कंटेंट है। मिल्क एलर्जी में दिस कांट बी यूज्ड। एक होता है हमारे पास पिटोटिमोड करके, इम्यूलेना करके आता है, सबसे वंडरफुल इम्यून बूस्टर। एक विटामिन्स आता है, न्यूट्रिशन सप्लीमेंट, ये भी देंगे तो थोड़ा सा इम्यूनिटी बढ़ेगा। इसके अलावा वी डोंट हैव मच ऑफ इन इम्यून बूस्टिंग कॉम्पाउंड्स। इम्यून बूस्टिंग कॉम्पाउंड्स का कमी है एलोपैथी में। आयुर्वेद में इम्यून बूस्टिंग कॉम्पाउंड्स हैं बट दे फेल टू टेल। वो लोगों को परहेज बताना ज़्यादातर भूल जाता है, क्योंकि पुराना टाइम में जो एलर्जियाँ दिख रहे, वो आजकल का टाइम में इतना फूड में प्रोसेसिंग हो गया तो एलर्जेंस चेंज हो गया। तो इन दोनों पदियों में एलोपैथी एंड होम्योपैथी एंड आयुर्वेद में परहेज में बताते नहीं है ज़्यादा। एलोपैथी परहेज बताते हैं और जुगाड़ करते हैं, पर पूरा इम्यूनिटी ठीक करने के लिए वी हैव ओनली वेरी वेरी लिटिल अमाउंट ऑफ मेडिसिन। एनीबडी कैन कंबाइन दिस पदिस एंड यू कैन गेट क्योर्ड। योगा भी इसमें ऐड कर लीजिए, स्टिमुलेट द बॉडी बाई प्रेयर्स, योगा, मंत्र, तंत्र, जो मर्जी करके ठीक करने के लिए सिंपल तरीका है कि इम्यून बूस्टिंग, एलर्जी का परहेज और एलर्जी का कंट्रोल करने के लिए टेम्पररली मेडिसिन।
तो कीप वॉचिंग डॉक्टर के बाबू चैनल टू नो मोर अबाउट एलर्जेंस। मैं दोबारा बता रहा हूँ, मैं इसमें कोई पॉलिटिक्स नहीं है। मेरा ये मानना है कि पूरा इंडिया स्वस्थ रहे ठीक रहे, एलर्जी से बच के रहे, क्योंकि 50% लोग एलर्जी से सेंसिटाइज्ड है और 30% क्रॉस किया एलर्जी का इंसिडेंट्स ऑल ओवर द लाइफ टाइम। राइट फ्रॉम बुढ़ापे तक कभी भी एलर्जी हो सकती है, जन्म पे कभी भी एलर्जी हो सकती है, उतना सीरियस चीज़ें हैं। इट्स एन इरिटेटिंग बीमारी। एलर्जी के साथ जुड़ा हुआ कुछ चीज़ें जो है, बंदे को गुस्सा आ जाता है, जल्दी इरिटेट रहता है, कंसंट्रेशन नहीं मिलते, इनको अटेंशन डेफिसिट डिसऑर्डर हो सकते हैं, ऑटिज्म हो सकता है। तो बंदा ठीक रहना है, उनका नींद खराब हो जाता है, नोज ब्लॉक के कारण रात को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनियाँ हो सकते हैं, साइनसाइटिस प्रॉब्लम, कॉम्प्लिकेशन, ईयर का सुनाई का कमी। इसके अलावा बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। एलर्जी वी आर सीइंग एलर्जीज ऑफ हार्ट का एलर्जी कॉल्ड कावासाकी डिसीज, ये भी देख रहे हैं। दिमाग का एलर्जी कॉल्ड मल्टीपल स्क्लेरोसिस, घुटनों का एलर्जी रोमेटॉइड आर्थराइटिस, ऐसे काफ़ी ऑर्गन्स में एलर्जियाँ दिख रही है। कृपया हमारे बात सबको शेयर कर लीजिए, रीपोस्ट कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। इमीडिएट अपडेट के लिए बेल बटन दबाइए और टेक केयर, हैव ए गुड डे।